160 कितने में भागेगा? बड़ा छोटे वाले नहीं ये सजेस्ट हो जाएगा। ये हवा का ध्यान रखना, कम हवा में ड्राइवर चलाना। लीक कर जाएगा क्या? कम हवा में चलाओ टायर कट जाएगा या क्या चीज़ है? रियाज वाले ने वाइट सूट पहन रखा है ना, ये पर अभी थोड़ी देर पहले सिंदूर दूर लगाती है ना। नहीं समझ मेरे पास है तो उसे हाँ बच्चा भी था। कपड़ा भी बहुत हुआ है। थोड़ा रिम साफ कर लिया हर साइड से। कहाँ लगा है?
हल्का सा तो कर रहा है, देखिए देखिए दोबारा डालिए। छोड़ ठीक, अभी तो लग रहा है भाई। रेडी करूँ क्या? गाड़ी का पत्थर, तो गाड़ी ये आगे खड़ी है, ठीक है, 1 किलोमीटर ही आगे, ज़्यादा नहीं है, तो पंप है आपके पास, हवा भर के इधर आ जाए, कैसे चेंज करोगे वहाँ पे? कर दोगे वहाँ जाके? गाड़ी लाना पड़ेगा। तो गाड़ी के हवा ही नहीं है वो। हाँ, गाड़ी कैसे लाएंगे तो हवा ही नहीं है, बॉडी है। पंचर लगाना है, गाड़ी का यही आगे खड़ी है, 1 किलोमीटर गाड़ी है। आप मेट्रो पे ही समझते हो, पीछे अच्छा वो ये ना मेट्रो है ना, बस मेट्रो पे एक 2 बिना और आगे चेक पाना है गाड़ी। हाँ, गाड़ी में चेक पाना है।